अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। तो कैसे आप सभी लोग, उम्मीद है ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। अपना हालचाल बता दूँ, बेशक आपने नहीं पूछा जो मर्जी है, मैं अपना आपको हालचाल बता देता हूँ। तो आज का बहुत ज़्यादा मज़ेदार व्लॉग होने वाला है, क्योंकि आज हमारी एकेडमी में आप पार्टी में इंशाल्लाह जाएंगे हम लोग भी। बारबेक्यू पार्टी। अब आप कहते होंगे कि हर वीडियो में बारबेक्यू दिखाता है, मैं कुछ समझ नहीं आती किस चीज़ की वीडियो बनाए। अभी इतना टाइम हो गया वीडियो नहीं डाली, इसीलिए नहीं डाल पाता मैं डेली व्लॉग के ना। बोला कि यार अब मेरे बोर्ड के पेपर करीब आ रहे हैं, तो अब उधर मेहनत ज़्यादा लग रही है। अभी ये काम मैं बिल्कुल ख़त्म किया हुआ है, बिल्कुल ही। तो मैं इतना मोबाइल भी नहीं पकड़ता यार, क्या कर सकते हैं। क्या बोला तूने? कोई बात नहीं, टेंशन नहीं लेनी, थोड़े दिन है, बस थोड़े दिन। बस ये मेरा टेस्ट सेशन गुजर जाने दे, फिर आप जो कहेंगे उस चीज़ का व्लॉग आया करेगा। इंशाल्लाह डेली व्लॉगिंग शुरू करेंगे, फिर बहुत ज़्यादा मज़ा आया करेगा। हाल रेडी रूडी कुछ भी नहीं हुआ, अभी पुराने कपड़े पहने हैं, तो मैं अभी रेडी हूँगा थोड़ी देर तक। अभी तो बहुत टाइम पड़ा है, क्योंकि 4 बजे जाना, पहले टेस्ट होगा, 6 बजे टेस्ट खत्म होगा, फिर 6 बजे के बाद पार्टी शुरू होगी। तो अभी तो तीन भी नहीं बजे, अभी तो फिर लगना भी टाइम। मैं का व्लॉग स्टार्ट कर दूँ। अभी भाई बोला यार ये बात गलत है ना, फिर रेडी बहुत गलत बात है। हो गया हूँ, ये नीचे ये शूज़ पहने हैं और ये कपड़े हैं, मेहरून कलर की वेस्ट कोट, नीचे येलो ब्लू कलर के कपड़े येलो। तो तैयार हो गया हूँ, फिर आधा घंटा बस रह गया, फिर निकलता हूँ। तो फ्रेंड्स हम लोग पहुँच चुके हैं और ये है हमारी अकेडमी। ऊपर से आवाज़ें तो आ रही हैं वैसे, तो अब देखते हैं, अंदर चलते हैं। तो ये है अपनी अकेडमी, अब चलते हैं ऊपर, देखते हैं क्या सीन चल रहा है। पहुँच गए, यहाँ पे गाने चल रहे हैं और ये डांस होने लगा यहाँ पे। अभी बहुत ज़्यादा, मैं आपको गाना पूरा नहीं सुना सकता, यहाँ पे कॉपीराइट आ जाना है। इधर हो रहा है जी एंजॉय। रुको जरा, सबर करो। बस गरम हो गया, गरम हो Yeah, boy. नीचे से जाके ले लगा दे, उड़ जाएगा हैदर, उड़ जाएगा ये पेट्रोल। मिस्टी को पीछे वाओ। भाई ने बात कर
जन्ने यार उधर से खींचे पीछे से। ये आवाम अजान ब्रेक हुई है अभी। ये हमारे निशान भाई, ये बहुत ज्यादा जितना काम ये करते हैं जितना काम कोई भी नहीं करता है, बहुत अच्छे इंसान है। थैंक यू। ये लगना शुरू हो गया बाद में। ओ भाई ओए देख के यहाँ से डल रहा है। बना के लाने किसी सर जी कैसे मसाले लगे हैं? तो यहाँ पे सारे उम्मीदवार बैठ गए हैं। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? ये आ गया जी खाना, ये खाएंगे निशान भाई। 2,000 years later. खाना खा लिया, बहुत ज्यादा मजा आया। यहाँ पे खत्म करते तो फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा मज़ा आया हमें, क्योंकि आज बहुत ज़्यादा मज़ा किया। अभी तो थक हार के इधर ही बैठे हैं सारे, अभी तो सारे इधर ही बैठे हैं।